वेलकम दोस्तों, आप देख सकते रहेंगे ये जो है फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। इसमें प्रॉब्लम हो रहा था, चल रहा था तो बहुत आवाज़ कर रहा था। तो खोल करके चेक किया, पाया यहाँ पे जो हीट करने के लिए ब्लोअर रहता है, हीटर का ब्लोअर रहता है, ये यहाँ से घुमाते तो आवाज़ करता है। ये इसके अंदर जो रहता है ना, बैरिंग बुश रहता है, वो सूख गया है और ये नॉर्मल फिर तो चल रहा है लेकिन आवाज़ करता था। दूसरा देख सकते रहेंगे है, ये अच्छा था, यहाँ पे ये आवाज़ नहीं कर रहा था। तो अभी हम क्या करेंगे, ये वाला निकाल करके उसके अंदर डालेंगे। देख सकते रहेंगे ये हमारा जो है अभी देखने में तो साफ है, लग रहा है अच्छा, तो इसका जो बुश रहता है वो ख़राब हो गया है। तो इसको हम निकाल कर अलग रखेंगे और यहाँ पर निकाल करके दूसरा इसके अंदर लगाएंगे। बाकी इसके अंदर क्या क्या ख़राब होता है, क्या रिपेयर करते हैं, हीटर वगैरह कैसे चेक करते हैं, अगर आप जाना देखना चाहते हैं तो हमसे जुड़े रहें, चैनल सब्सक्राइब कर लें। अगर आप फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन को रिपेयर करना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। बाकी इसके अंदर जो स्क्रू रहता है बेस, वो हम टाइट कर लेंगे और वायर कनेक्शन नॉर्मल कनेक्टर रहता है, इसको पावर दे देंगे और ये वर्क करने लगेगा। देख सकते हैं, ठीक है। तो बेसिक इस तरह से यहाँ पर अंदर के अंदर क्या होता है, बुश रहता है, उसको ऑयल वगैरह ग्रीसिंग रहता है, सूख जाता है, ख़राब हो जाता है। इसको हम रिपेयर भी कर सकते रहेंगे खोल करके, यहाँ क्या है ऑयल वगैरह डाल करके या फिर नॉर्मल बुश चेंज करके रिपेयर भी हो जाएगा मोटर को। तो आगे हम जानेंगे, देखेंगे किस तरह से रिपेयर करते हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं। बाकी इसका हीटर वगैरह चेक करने के लिए कंट्रोल्स वगैरह, एरियर वगैरह आता है इसके अंदर में, हम कैसे हम जानेंगे क्या प्रॉब्लम है, क्या ख़राब हो सकता रहेगा, कितने सारे सेफ्टी स्विच लगे रहते हैं और सोलनॉइड वाल्व लगा रहता है, हीटर लगा रहता है, मोटर्स रहते हैं, सेंसर रहते हैं। ये सब चीज़ का 1 बाय 1 हम जानने, देखने वाले, सीखने वाले हैं एक एक पार्ट्स का। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो जुड़े रहें, चैनल सब्सक्राइब कर ले। अगर आप वॉशिंग मशीन का काम सीखना चाहते हैं या फिर आपका वॉशिंग मशीन ख़राब हो गया है, अब चाहते हैं रिपेयर कराना है, तो हमसे कांटेक्ट कर सकते रहेंगे। कमेंट करें, कमेंट में अपना कांटेक्ट नंबर, डिटेल्स जो भी है वो लिखिए। आपका क्या मशीन में प्रॉब्लम हो रहा है, हमारे जो भी स्पेशलिस्ट टेक्नीशियन रहेंगे आपसे कांटेक्ट करेंगे, आपका प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। बाकी देख सकते रहेंगे इसके अंदर इस तरह कचरा भी आ जाता है, कपड़े का खींच लेता है, तो ये भी आवाज़ करता है, जाम करता है, प्रॉब्लम करता है। तो उससे भी हम आगे देखेंगे, ठीक करेंगे और भी डिटेल्स में जानने के लिए जुड़े रहें। तो आशा करता हूँ कुछ इन्फॉर्मेशन मिला है या नहीं मिला है, कमेंट करके बताएं, आगे क्या चीज़ के बारे में जाना देखना चाहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। आज आपका दिन शुभ हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।